मम्मा। हाँ बेटा बोलो। आज जो आप कल मिल्क बना के दिए थे, मेरे को बहुत ठंडी लगी है, वो वापस आज बना के दीजिए। ओके बेटा। ठंडी के दिनों में बच्चों के लिए एक मैं मिल्क बना रही हूँ जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। इसको पी जाने से के बाद ना, जब बच्चे को अगर खांसी हो, सर्दी हो, जुकाम हो, जो भी हो, सब वो ठीक हो जाती है। पहले इसके लिए मैं एक पैन में दूध गर्म करूँगी। देखिए ये दूध बॉयल हो रही है। उसके बाद मैं ये हल्दी ली हूँ, कच्ची हल्दी। आप चाहे तो हल्दी पाउडर भी ले सकते हैं, थोड़ा सा चुटकी भर। 2 मैं बादाम ली हूँ, थोड़ा सा मैं गुड़ ली हूँ और 3-4 केस केसर का मैं ली हूँ। अब ये दूध बॉयल हो रही है तो मैं इसमें हल्दी को घिस कर डाल दूँगी और बादाम को भी घिस कर डाल दूँगी। अब ये दूध बॉयल हो रहा है, इसमें मैं बादाम, केसर और हल्दी को मैं डाल दी हूँ। अब मैं इसे 2-3 मिनट अच्छे से बॉयल होने दूँगी। अब ये मिल्क रेडी हो गई है बनकर। इसमें मुझे अब गुड़ डालना होगा, बट मैं इसे थोड़ा सा ठंडा होने दूँगी, नहीं तो दूध फट जाएगा। अब मैं इस गैस का फ्लेम बंद कर देती हूँ और फिर मैं वेट करती हूँ थोड़ा ठंडा होने का। दूध अब ये ठंडा हो गया है, अब मैं इसमें गुड़ डाल दूँगी। मैं इसे अच्छे से मिला दूँगी। अब मैं इसे छन्नी से छान दूँगी। अब ये दूध रेडी हो गया है। लो बेटा। थैंक यू मॉम। मॉम बहुत टेस्टी है। बहुत ठंडी।